Hey guys, welcome back to my new another video. In this video, I will do a portrait of विराट कोहली, बट कंडीशन ये रहेगा कि मैं काफ़ी स्मॉल साइज के पेपर में ड्रॉ करने वाला हूँ। और जैसा कि आप लोगों ने पिछले वीडियो में देखा होगा, मैंने आउटलाइन ड्रॉ किया था काफ़ी स्मॉल साइज पेपर में, और स्मॉल साइज भी पेपर, इतना बड़ा पेपर और प्लस में इतना छोटा फेस, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। इस वीडियो को आप लोग पूरा लास्ट तक देखना और काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। Ram pa pa pam pam. गाइस, जैसा कि यार देख सकते हो मैं ड्रॉ करना स्टार्ट कर दिया, और ये शेडिंग ट्यूटोरियल है। जिन्होंने आउटलाइन वाला ट्यूटोरियल वीडियो नहीं देखा है तो मैं उस वीडियो का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप लोग इजीली देख लेना और ड्रॉ कर लेना। सो गाइस, देख सकते हो मैं शेडिंग जो कर रहा हूँ, लेयर वाइज शेडिंग कर रहा हूँ, और जो पेंसिल यूज कर रहा हूँ वो मैकेनिकल पेंसिल यूज कर रहा हूँ, क्योंकि एक सेंटीमीटर का फेस आप लोग 1 से 1.5 या 2 सेंटीमीटर का फेस आप लोग समझ सकते हो कितना छोटा फेस है, और इसमें शेडिंग करना है, इसमें डिटेलिंग करना है, काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो आपके पास एक अच्छा सा शार्प पेंसिल होना चाहिए। तो मैकेनिकल पेंसिल से बेहतर कोई पेंसिल तो नहीं मिलेगा, बट अगर आप लोग के पास मैकेनिकल पेंसिल नहीं है तो आप लोग अच्छे से शार्प कर लेना पेंसिल को, और हर वक्त शार्प करते रहना, क्योंकि आप लोग जब भी शेडिंग करोगे तो उसका लीड थोड़ा मोटा हो जाएगा धीरे धीरे। तो आप लोग इसी तरह करके देख सकते हो मैं इजिली लेयर वाइज शेडिंग कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा। हाईलाइट वगैरह देते जाऊँगा, अभी हाईलाइट पे उतना फोकस नहीं कर रहा, हाईलाइट बाद में दूंगा, पहले मैं शेडिंग वगैरह कर रहा हूँ। तो देखो आप लोग अच्छे से देखो, आप लोग को समझ में आएगा। और गाइज, मैं अपने वर्क से मैं उतना तो सेटिस्फाई नहीं हुआ, लाइक मुझे 80% मैं सेटिस्फाई हुआ अपने वर्क से। और आप लोग देख लेना कैसा ड्रॉ हुआ है। मैं फिर क्योंकि यार फर्स्ट टाइम मैं इतना स्मॉल साइज पे ड्रॉ किया हूँ, तो ऐसा तो नहीं फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आपका बहुत ही एकदम अच्छा बन जाएगा, सेम टू सेम रियलिस्टिक ड्रॉ हो जाएगा, ऐसा तो नहीं हो सकता। आप प्रैक्टिस करोगे, जितना प्रैक्टिस करोगे उसके हिसाब से आपका आर्ट वर्क अच्छा होगा। तो ये मैं फर्स्ट टाइम इतना स्मॉल साइज, इतना स्मॉल फेस ड्रॉ किया, तो आप लोग को फाइनल रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और आप लोग भी काफ़ी अच्छे से ड्रॉ कर सकते हो, और मतलब टाइम दो, अच्छे से ऑब्जर्व करो कैसे ड्रॉ करना है। तो अभी देख सकते हो अभी थोड़ा विराट कोहली लग रहा, बट धीरे धीरे ये अच्छा लगने लगेगा जब भी मैं हाईलाइट वगैरह दूंगा अच्छे से, और डिटेलिंग इसमें करूंगा। तो इसमें काफ़ी डिटेलिंग्स वगैरह देना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देख सकते हो मैं धीरे धीरे ड्रॉ कर रहा हूँ, और आप लोग इसी तरह पूरा शेडिंग वाली ट्यूटोरियल को, इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखो, मैं कैसे कैसे ड्रॉ किया हूँ। अच्छे से पॉज कर करके आप लोग ड्रॉ करो, एक एक थोड़ा सा आप लोग देखो, फिर उसके बाद पॉज करो, फिर आप लोग भी इसी तरह ड्रॉ करो, तो आपका भी आर्ट वर्क काफ़ी अच्छा हो जाएगा। और ये कंपटीशन है, एक कार्ड आर्टिस्ट आर्ट चैनल है, उन्होंने एक कंपटीशन रखा है विराट कोहली का, स्मॉल साइज के पेपर में बनाना है। तो उन्होंने लेंथ ब्रेथ का जो सेंटीमीटर है उन्होंने बता दिया है। तो आप लोग को मैं तो रेकमेंड करूंगा पार्टिसिपेट करो, और आप लोग भी अच्छे से ड्रॉ करो, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा यार। इतना छोटा फेस आप लोग कभी ट्राई नहीं किए होगे, जो किए होगे तो उन्होंने किया होगा, बट आप लोग में से काफ़ी जो होंगे वो उतना छोटा फेस ट्राई नहीं किए होंगे। तो ट्राई करो, कुछ भी नया ट्राई करने पर काफ़ी इंटरेस्टिंग होता है, काफ़ी मज़ा आता है, ठीक है। मुझे भी ड्रॉ करने में काफ़ी मज़ा आ रहा, तो आप लोग भी इसी तरह अच्छे से ड्रॉ करो। सो गाइस, इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखो, मैं एक बैकग्राउंड सॉन्ग प्ले कर देता हूँ, उससे आप लोग बोर नहीं होगे, और आप लोग इजीली ड्रॉ करो, अच्छे से ड्रॉ करो, काफ़ी टाइम दो आर्ट वर्क में, तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। सो आप लोग ड्रॉ करो यार। Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
unstable. Oh yeah, no label. Oh yeah, you know me. I have only a path. I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I won. Yeah, always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me. I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I are safe and sound. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I are safe and sound.